आपने देखा होगा कि नरेंद्र मोदी जी को हम लोकसभा में सुन रहे थे जब वो भाषण कर रहे थे तभी हस्त में घटना हुई वहाँ पे स्टैपिंग होके कुछ लोग का मृत्यु हुआ नहीं प्रधानमंत्री जी ने उनके बारे में वेदना व्यक्त करना था वो भी नहीं किया किया और करने के बाद उनको बाद देखा कि बहुत आनंद आया ऐसा उनका एक स्टेटमेंट उसी में भाषण में है तो मोदी जी को आनंद हाथरस की घटना का था कि कौन से ये भी सवाल जनता पूछना चाहती है देखो जैसे नरेंद्र मोदी की सरकार हिटलर शाही वाली है वैसे महाराष्ट्र में भी हिटलर शाही की सरकार है वो सरकार का परिणाम है कि अपोजिशन लीडर को भी सस्पेंड वो ऐसा नहीं है बीजेपी सत्ता की भूखी पार्टी है झूठ आरोप लगाना झूठ नेरेटिव पैदा करना और सत्ता लेना और सत्ता में सब चलता है उनको दाऊद के लोग भी चलते हैं सभी चलते कि जिनने देश की तबाही की है वो लोग भी चलते हैं और इसलिए बीजेपी देश के लिए नहीं सत्ता के लिए जीती है। लगा है। लगा है। मुझे हिंदू होने पर गर्व है ऐसा लगा बैनर लगाया बैनर लगाया गया है तो दादर में हिंदू होने पर घर है उन्होंने अब बैनर लगा हुए मुंबई पोस्टर ला अरे तो भाई मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है की हिंदू को हिंदू होने का गर्व है मुसलमान को मुसलमान होने का गर्व है सिखों को सिख होने का गर्व है ईसाईसाई सबको अपने देश में अपना संविधान अपने अपने धर्मों पे प्यार करने का अधिकार सबको है गर्व करने का अधिकार है लेकिन ताकि दूसरे धर्मों को गाली ना दे उनके बारे में ना चेष्टा करे ये भी हमारा संविधान सिखाता है तो दूसरे के बारे में कुछ गलत ना बोले वही है कल बातों बातों ही में पीएम मोदी ने राहुल गांधी को कह दिया इस पर क्या प्रतिक्रिया होगी अब बाल बुद्धि कौन है देश में दस साल से देश की जनता देख ही रही है और कल भी देखा लोगों ने कि वही नेहरू चालीसा वही गांधी चालीसा देश के लोगों के बारे में कोई बात नरेंद्र मोदी के पास नहीं है वही चालीसा पढ़ते रहते हैं तो ठीक है देश की जनता समझती है बघ काल मोदींचं जे भाषण तेव्हा चालू होतं त्यावेळेस ही घटना झाली जेव्हा जे सरकार बनलं तेव्हापासूनच देशामध्ये अशा घटना होतच आहे पण मोदीजींचं लोकसभेत भाषण चालू असताना घटना झाली त्यांचा जो माहिती आली आम्हाला वाटत होतं की मोदीजी आपलं भाषण थांबवतील पण त्यांना जे सवय आहे त्यांचं पूर्ण दोन तास अडीच तासाचं भाषण करायचं ते थांब पण शेवटच्या तारी हातरचा उल्लेख केला आणि त्याच्यानंतर सांगितलं की मुझे बहुत आनंद आहे आखरी हाततच्या घटनेचा आनंद आला की कशाचा आला हेही समजायला कारण नाही पण जेव्हाच मोदी सरकार देशात आलं तेव्हाच्या देशामध्ये अशा घटना मोठ्या प्रमाणात वाढलेल्या आहेत कोण बालमृद्ध आहे हे आता देशाच्या मला कळलेलं आहे त्याच्यामुळे त्यांच्या